दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ी स्लाइड बना दी जाती है ये देखने के लिए कि यहाँ से कौन सी गाड़ी गुजर सकती है। सबसे पहले इसके ऊपर एक ब्लैक कार को भेजा जाता है जो इसके ऊपर तो चढ़ जाती है लेकिन काफी ऊंचाई तक चली जाती है और नीचे गिरने के बाद पूरी तरह से तबाह हो जाती है। उसके बाद इस पे एक येलो टैक्सी गुजारी जाती है। ये ऊपर तो चढ़ जाती है लेकिन नीचे गिरते समय ये अपना बैलेंस खो देती है और नीचे गिरकर पूरी तरह बिखर जाती है। नंबर 3 देखने से पहले अगर आप अपनी फैमिली से प्यार करते हैं तो वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। उसके बाद इस स्लाइड पर रेड कंटेनर को गुजारा जाता है। ये ऊपर तो चढ़ जाता है लेकिन नीचे आते समय मुंह के बल गिरकर बर्बाद हो जाता है।